ग्रीन डब्बे में इस इनहेलर ने सोशल मीडिया पर तहलका मचा रखा है। रील वर्ल्ड में हर दूसरा आदमी ग्रीन बोतल नाक से लगाए दिखता है। इसे सूंघते ही मदहोशी छा जाती है, ऐसा बताया जाता है। कोरियन शब्द है याडोम। इसका मतलब होता है नेजल स्प्रे। पारंपरिक हर्बल चिकित्सा में इसका इस्तेमाल किया जाता है। थाईलैंड की संस्कृति में फ्रेग्रेंस यानी कि सुगंध बहुत महत्वपूर्ण है। कहते हैं कि थाईलैंड के राजाओं को सुगंध यानी कि फ्रेग्रेंस खूब पसंद होती थी। चिकित्सा पद्धति में ऐसी हर्बल औषधियां बनाई जाती हैं जो सुगंध से इलाज करती हैं। याडोम उन्हीं में से एक है। एंजाइटी हो, साइनस की समस्या हो या माइग्रेन हो, याडोम एक रामबाण उपचार के तौर पर काफी समय से थाईलैंड में प्रचलित है और आजकल ये भारतीयों में भी बहुत प्रचलित होने लगी है। क्या आपने इसके बारे में पहले सुना था?